तुम्हारा बस हो ये लोबियों का विश्वास मत करना ये सब लोबी है इनका विश्वास करके पब्लिक भी गलती कर रही है इन पे विश्वास करना छोड़ दो ये तो खुदा के घर की मैसेज है हमें आया हुआ परमेश्वर की बाणी है ये तो उन्होंने हमें मैसेज दिया है के लोबी का प्रसार नहीं करना चाहिए भरोसा लोभी का नहीं करना चाहिए सब हैं, इनका भरोसा करके ही अगर हमने भरोसा किया है पब्लिक ने तो दुखी भी हम इसीलिए हैं, इन पर भरोसा किया है परमेश्वर पे भरोसा नहीं करते उसकी वाणी पे भरोसा नहीं करते ये कारण है कि हम दुखी हैं ये नहीं पब्लिक कसूरवार नहीं है पब्लिक भी कसूरवार है पब्लिक के अंदर भी लोभ है लोभी है ये लोभ का प्रचार धर्म का प्रचार बगाड़ के लोभ की तरफ को टाला है इन्होंने क्योंकि हम पे विश्वास करें लोभी लोभी पे विश्वास करेगा लोभी तो लोभी पे विश्वास करेगा दूसरे पे कैसे कर लेगा झूठे पे विश्वास करेगा सत्य पे तो विश्वास ही नहीं करता अगर सत्य पे विश्वास करते तो कबीर के साथ भीड़ होती गुरु नानक के साथ भीड़ होती इनके साथ तो भीड़ थी ही नहीं भीड़ किसके साथ है भीड़ पाप के साथ है लोभ के साथ है कुकर्मों के साथ है बकारों के साथ है तो भीड़ ही दुखी है दुखी क्यों ना हो भीड़ सुखी क्यों हो जो मंत्र दिया है सुख का गुरबाणी ने वो तो मानते नहीं सुख चाहते हो गुरबाणी की बात गुरु की बात को मानते नहीं क्या गुरु की बाणी दुख देने वाली है इसलिए नहीं मानते गुरु की बाणी को छोड़ के फिर सुख तुम्हें मिल कैसे जाएगा क्यों मिले तो मैं पब्लिक भी में भी कमी है कमी आई कहाँ से है कमी आई है लीडरों से विष्णु से आई है कमी राजे से आई है जथा राजा तथा तो प्रजा राजा जैसा उपदेश करेगा जैसा ज्ञान देगा प्रजा को वही मिलेगा यूनिवर्सिटियों से पढ़ाई बंद करी उन्होंने गुरबाणी की सही अर्थ बंद करे बिसलों वाले जो मिसल मिसल थीं उन्होंने मूर्तियां तक तो बढ़ दी हरिमंदर साहब में और क्या करते ये सब इनका किया हुआ है सब शरारत भक्तों के खिलाफ राजे कबीर पे हाथी छोड़ दिया क्यों उनको राज नहीं करने देगा ये। ये पब्लिक को वो मंत्र दे रहा है जैसे राज करना मुश्किल हो जाए एक्सपोज कर रहा है उनके बेईमानियों को राज की उनके अंदर क्या चल रहा है ये हुकूमत करने वालों को एक्सपोज कर रहा है पब्लिक को बता रहा है इसे ख़त्म करो रास्ते से हटाओ लाले दे के हटा लो कैसे ही हटाओ ये तो प्लान होते ही आए हैं शुरू से अब कम है कुछ तो अब जागरूक हैं लोग ये मसला है कि मुड़ी बंका भाई जो गढ़ अपना अपना ले लिया सारी राजे हैं कोई राज कर ही नहीं सकता इन पे जो आदमी गुरबाणी पे गुरबाणी को मानता है उस पर कोई राज नहीं कर सकता वो आजाद है इतनी बुद्धि उसकी प्रचंड हो जाती है वो टैक्स तो जब देगा जब कार चलाएगा जब कार नहीं चलाएगा पेट्रोल नहीं भूगेगा टैक्स कहाँ से देगा क्यों देगा टैक्स टैक्स देते हैं हम विकास की तरफ को जाके फ्लैटों में रह के डिपेंड हो के बिजली चाहिए हर वक्त चाहिए पानी के बिना गुजारा नहीं इसके वो डिपेंडेंट कर लिए हम उन्होंने फंसा लिए फसाए तो वो तो मुर्गे पाले हैं खाने के लिए पाले तभी तो खुराक देते हैं। कौन पालता है किसी को पालता कोई भाई ढोर भी पालते हैं लोग घोड़े पालते हैं काम लेते हैं उनसे बैल पालते हैं भूसा बैलों को ना आदमी को ऐसे ही है पब्लिक इनके ढोर पाले हुए हैं भूसा पब्लिक को अनाज सरकार को अनाज तो सरकार खाती है और भूसा जो है वो पब्लिक को मिलता है पब्लिक को क्या मिलता है भूसा ढोरों को भूसा ही मिलता है और क्या मिले ढोर है निये? ये ये ढोर समझते हैं पब्लिक को दम ड्रिबन कैटल दम होता है जो बोल नहीं सकता लाठी जिसके पास है भैंस उसकी डंडा इसके पास है सरकार का कहाँ जाएंगे ये वाक्य लॉकडाउन कर देंगे निकलो बाहर कौन निकलता है अपने आप बीमारियां बढ़ा लेंगे फैला देंगे फिर लॉकडाउन कर देंगे वो जो बड़े अफसर हैं वो बड़ी तनख्वाह लेते हैं उन्हें कहे भूखे मर जाओगे तुम भी हमारा साथ दो देना पड़ेगा सब कुछ ऐसा ही है ऊपर से लेकर लेकिन नीचे वाले भी समझ रहे हैं अब ऐसी बात नहीं है नीचे वाले समझ रहे हैं अब अब दो तीन परसेंट आदमी हैं आहिस्ता आहिस्ता वो लागू हो जाएंगे बाकी लागू हो जाएंगे सोच बदल जाएगी हाँ दो बार कोड और तेवर खाई की बात कर रहे थे हम दो कोट है एक तो कूड़ का झूठ का कोट है संसार ये झूठा है माया संसार की चिंता छोड़ दो रोजी रोटी उसने दी उसने भेजे हैं अब दूसरा क्या है दूसरा भ्रम का कोट है भ्रम के अंडे में बंद है उसे हम उससे भ्रम से बाहर आना है हमने आत्मा के लिए भ्रम का कोट है मन के लिए हमारी बुद्धि के लिए शरीर का कोट है एक पहले तो दुनिया भी चिंता है हम बालक कैसे पाने धर्म तो जब करे जब बालकों की चिंता हटे घर की चिंता हटे घर की जनता को गुरु नान कहता है जनता मत करो चिंता तो है फिर हाथ पैर से काम करना काम करो कुछ मना करता है मन क्या करता है मन आगे प्लान बनाता है फिर उसकी क्या जरूरत है भाई प्लान बनाने की प्लान बनाओ के भ्रम के कोट से बाहर कैसे जाना है मन को कैसे जीतना है मन क्यों नहीं मानता गुरबाणी को यहां ध्यान रखो क्या कमी है मुझ में कि चीज का सबसे बड़ी चीज लोभ है लोभ नहीं मानने देता लोभ कहाँ तक है लब लोभ कहां तक है लब लोभ खाने से शुरू होता है पहले ढोर भी लबलोब करते हैं ये नीचे से आई है बीमारी लबलोब की हमें खाने की ये घोड़े हैं ना हमारे जो कमज़ोर है उसे खाने नहीं देते ताकतवर पहले उसका खाएंगे अपने बाद में खाएंगे अपना उसके सामने है दूसरे का खाएंगे पहले उसे डरा के उसका खा लिया फिर अपना खा लेंगे वो तो यहाँ गोवाएगी नहीं बेचारी वो तो ये वहां से आया खाने का लोग ढोरों से अभी ढोर ही न फिर पेट भरे हो पशु सो, सोयो हर दिन बैल बराने होए हैं वो भी कबीर कहता है सारा दिन जंगल में चुकता है बैल पेट भर लिया और आराम से सो लिया बस इससे ज्यादा कुछ भी नहीं वो ही तो हमें ये जानवर से आई है ये हमारी आदत इसलिए कालोभी का वैसा कि जब अभी वो पशु है आदमी नहीं है वो सिक्की को अख्तियार कर लेगा छोड़ दो तुम भूल जाओ अभी तो पशु है वो, पशु तुम्हारी भाषा को समझेगा कैसे उसके तो पेट का ही ध्यान है सारा दिन पेड़ से आगे जाएगा ही नहीं वो कहते जाकर एक मसाल देते हैं कि पढ़ने चला गया कभी मुझे बीस तक गिनती सिखा दे भाई यही होता था आगे पहले पढ़ाई बड़े आदमी जाते थे पढ़ने कभी भाई तुम भी पढ़ाई सीख लो कोई बात करनी होगी और पंद्रह बीस साल का कोई चला गया पंडित के पास पढ़ने वो बोला दो और दो चार बोला दो और दो चार रोटी उनका क्या ऐसे भूख लग रही है जब रोटी साथ जोड़ता है इसका मतलब रोटी की भूख है ऐसे कहते हैं ऐसे रोटी खो ले फिर पड़ेगा ये ये भूख नहीं पढ़ने देती है मैं भूख कुछ भी सीखने नहीं देती है ध्यान उसमें ही है भूख में ही है सबसे अपराध है ये बड़ा अवगुण है लोभ और सेंटर में है ये लोभ जैसे एक बाजू इधर है एक बाजू इधर है एक टांग इधर है एक इधर है सेंटर क्या है ये ये लोभ है पेट लोभ है पेट में लोभ तो ना तो खुराक इसमें जाती है इसमें जाती है इससे इसे सप्लाई होती इसके इसे इसे चारों को सप्लाई होती है लोभ से चारों को शक्ति मिलती है लोभ से लोभ सेंटर में है काम क्रोध लोभ अहंकार सेंटर में है लोभ सारी बात ही लोभ पे खड़ी है इसलिए जो जिसका पेट प्रधान है उस पर ये अभी के उस उसपे न करो वो सिक्ख्या लेगा अभी नहीं वो चलेगा अगर इस बात को वो मान लेना उनकी चिंता मत करो तो वो सिक्की को धारण कर सकता वरना नहीं कर सकता दुकानदार कैसे हैं भागते हैं दुकान पे को दो मिनट नहीं लेट होता था वो लोभ था बुद्धि ठीक है तेज है लेकिन मानी कोई बात है। कुछ भी नहीं माने क्यों माने क्यों माने लोभ है लोभ नहीं करीब आने देता सिक्खी के सबसे बड़ा अवगण है लोभ क्यों लीजिए गढ़बं का दो बार कोट और तेह बार खाई पहला कोट ये शरीर का है शरीर के लिए ही हमारा लोभ है सारा शरीर है तो लोभ है शरीर की चिंता लोभ पैदा करती है शरीर की चिंता ही लोभ का रूप धारण करती है जिसे शरीर की चिंता बाहर रखी वो तो माया में फसके फंसा हुआ अभी। मन माया में फादर है ओ लोभी है ना ही ना मीत है नहीं निकल निकलता बाहर से लोभ से ये जब तक निकलता नहीं तब तक ये सुनता ही नहीं गुरबाणी को लोभ सुनने नहीं देता मैं बार बार कहता हूँ नहीं सुन रहे नहीं सुन रहे नहीं सुन रहे लोग से बाहर आके वाणी सुनी जाएगी सुनी नहीं जा सकती लोग भी सुनी नहीं सकता समस्या तो यहाँ खड़ी है कौन सुने अंधा बोला है ये अंधा बोला बोला सुनेगा मायाधारी तो अंदा बोला जो शरीर को साथ जुड़ा हुआ है वो मायाधारी है अंधा बोला, अंधा बोला कैसे सुन लेगा बोला सुनेगा कैसे बहरापन पहले ये बहरापन दूर करो लोभ को छोड़ो तो वाणी सुनाई देगी फिर सुनोगे फिर पता पड़ेगा कि कहती क्या है समस्या तो यहाँ ही खड़ी है शुरू में क्यों लीजिए भाई दो बार कोर्ट आते पहला कोर्ट लोभ है ये शरीर का माया का चिंता बाकी चार इससे जुड़े हुए ही हैं लोग छोड़ोगे वो कमजोर हो गए अपने आप जब पेट में कुछ जाएगा नहीं हाथ पांव अपने आप नहीं काम करेंगे अपने आप हाथ पांव कमजोर हो जाएंगे पेट में नहीं जाएगा जब कुछ है। वो तो पेट में जब जाएगा टंकी में डीजल जाएगा जब भी तो इंजन चलेगा जब भी चक्का चलेगा इसे ही बंद करो लोभ को बस अपने आप कमजोर हो जाएंगे क्रोध भी कमजोर हो जाएगा मोह भी कमजोर हो जाएगा मोह हमें लोभ नहीं त्यागने देता मोह है बच्चों का क्या होगा अगर लोभ त्याग दिया तो वो अपने कम हो जाएगा चिंता वो यहां लोभ में आ गई बच्चों की चिंता लोभ में आ गई चारों के प्राण इसी में है चारों के प्राण लोभ में है अगर लोभ की सप्लाई बंद कर दें, तो चारों के जो चार तोते हैं ना इसी में प्राण है उनके चारों कमजोर दो है बार कोट पहले ये लोग को तोड़ दो तो गुरु विश्वास करेगा तो गुरु मानता है कि अब सिख बन जाएगा ये नहीं तो गुरु ही नहीं समझता सिख बनेगा वह तक कोई बात नहीं आता है, जाता है जान दो ये तो पशु है ऐसे ही चलता रहता है गुरुद्वारे जाता है आता है पशु है सिक्खी सुनी ही नहीं और जो असली सिक्खी की बात सुनाते हैं उससे फिर नफरत करते हैं क्यों लोह दिया हमारा हमारे बच्चों का क्या होगा हमारा ये क्या होगा वो क्या होगा तो विरोध कर रहे हो तुम तो फिर गुरबाणी का विरोध करवाता है लोभ गुरु के ही खिलाफ खड़ा है गुरु के खिलाफ करता कौन है लोभ वो कहता लोह छोड़ दो वो कहता नहीं छोड़ छोड़ तो दें तो हमारा क्या होगा दलील हो गई ना सलाम जवाब हो गया सलाम करी गुरु पे कर दे वो कहता लोह छोड़ दो क्या जी ये तो मुश्किल है जवाब हो गया ना सलाम भी करी जवाब भी जब ही दे दिया कि ये बात नहीं मान सकते हम वो मेरे पास क्यों आया था भाई जागर को गुरु थे वो यही कहते थे लेकिन ये जो गुरु है ना पोथी साहब ये नहीं कहता ये तो वो कहेगा जो हम पढ़ेंगे अपने मतलब का पढ़ेंगे वो अपनी मर्जी से बोलने वाला गुरु होता है जो अपनी मर्जी से बोले जिसका तुम मर्जी का पत्र पढ़ोगे वो गुरु कह सबाई मुखवाक तो तुम अपनी मर्जी से लेते हो तो गुरु उसे मानते हो तुम उसके गुरु हो कि ये पढ़ा हमें यह नहीं हमने पढ़ना ये सुना ये सुनना चाहते हैं हम ये सुनना नहीं चाहते तो गुरु तुम हो या वो हो बातें हैं सब अंदर क्या है गुरु आप बन गए अपनी मर्जी का मुखवाक ले लिया गुरु तुम्हारी मर्जी से तुम ठीक कर गुरु ने तराशना है तुम्हें अपनी मर्जी से तराशेगा तुम अपनी मर्जी का मुख भाग सुनना चाहते हो मानते हो तुम गुरु उसे दो बार कोट आते खाई अ तेवर खाई क्या है अगर कोट बाहर का तोड़ भी दें हम मान लो लोभ छोड़ भी दें तो तीन खाई और हैं पार करने को एक खाई पार करके एक कोट टूटेगा लोभ की खाई है लोभ की खाई है खड्डे में गिरे हुए हैं लोभ के में तो खाई कैसे पूरेगी जो कोट है ना दीवार है उसे घेर घेर के खाई में घेर लो वो इसी की मिट्टी है वो और क्या खाई भी पूरी हो गई दीवार भी खत्म हो गई कहीं दूर ले जाने की तो जरूरत ही नहीं वहीं घेर है। ये खाई कौन सी है तमोगुण की खाई है पहले लोभ एक तमा है कहते हैं तमा बहुत है ऐसे तमा छोड़ेगा तमा को पार करेगा तो वो कूड़ की दीवार गिरेगी नहीं गिरती ही नहीं तमो गुण की खाई है तमा है तमा छोड़नी पड़ेगी पहले जब तमा छोड़ते हैं फिर लोभ नहीं रहता वो फिर लोभ नहीं रहता ਫਿਰ ਕਾ ਰਹਿ ਜਾਂਦਾ ਉਦਮ ਕਰਨਦਿਆਂ ਜੇ ਉਹ ਕਮਾਵਨੇ ਸੁਖ ਪਹੁੰਚ ਫਿਰ ਕਿਆ ਬਣ ਜਾਂਦਾ ਜਦ ਤਮਾਕੀ ਖਾਈ ਪੂਰਦੀ ਫਿਰ ਕਿਆ ਰਹਿ ਜਾਂਦਾ ਇਸ ਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਜੇ ਵੀ ਅਰਥ ਨਹੀਂ ਫਿਰ ਕਿਆ ਬਣ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਉਹ ਉਹ ਬਣ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਉਦਮ ਕਰਨਦਿਆਂ ਜੇ ਉਦਮ ਨਹੀਂ ਛੋੜਨਾ हाथ से काम करना नहीं छोड़ना ईमानदारी का काम करना है कमाने कमाई भी करनी है सुख भुंच वो जो आनंद होगा रोटी का अब नहीं है वो वो जो रास्ता आएगा ना उस खाने में आज के खाने का उसके खाने का बहुत फर्क होगा वो चाहे जौ की भूसी का भी ही रोटी हो जौ की भूसी खाऊ कह रहे कबीर जौ का, का, का शान बुरा भी हो वो भी उसमें भी आनंद होगा सादी रोटी बिल्कुल सादी जैसे जोगी लोग साधु खा संत खाते थे सादी वो तो पेट वो देख नहीं रहे क्या खा रहे हैं अगर जो है मैं देखी उसे शांत करने के लिए खाते वो स्वाद के लिए नहीं खाते आगे आएगी पंक्ति वो टेस्ट के लिए नहीं खाते वो मैं देखी अगर कोई शांत करने के लिए खाते जीने के लिए खाते हैं खाने के लिए नहीं जीते वो जीवन चलता रहे इसलिए खाते हैं शरीर चलता रहे इसलिए खाते हैं ओवर फैटनेस के लिए नहीं खाते टेस्ट के लिए नहीं खाते वो रस और है उसमें संतोख का रस है यहां क्या है संतोख का तो यहाँ यहाँ बेसब्री है अवगुण है अशांति है कल्पना है चिंता है फिक्र है हंकार है कि हम अच्छा खाते हैं लोगों को अच्छा मिलता नहीं है हमारे घर ये बना हमारे घर वो बना हम तो हफ्ते में दो दो हम मीट खाते हैं यही बातें करते हैं लोग ये क्या हहंकार है ये तो ये तो हहंकार है इसीलिए जीते हो तुम यही बना तुम्हारा उपलब्धि है तुम्हारे जीवन की जो दे रहा है खाते रहो अच्छा दे रहा बुरा दे रहा जैसे हमारा में लिखा था वैसे हमें मिल गया इसमें ध्यान की क्या जरूरत है दो बार कोट और बार खाई एक खाई तमोगुण की पार करके ही कूड़ के दीवार के करीब जाया जा सकता है को खाई बाहर है कोड कैसे टूटे खाई तो पार हो पहले तवागुण की खाई है उसे पार करना पड़ेगा पार नहीं होती तवोगुण की खाई में ही खड़े होके खड़े हैं घिरे हुए हैं वो दीवार जो है ना साथ उसे खोद खोद भर लो खोते रहो ऊंचे जाते जैसे मिट्टी नीचे जाएगी हम ऊंचे च... होते चले जाएंगे तो हम कहते मिट्टी आती रहेगी और ऊपर को खोदते रहेंगे हमारा रास्ता बन गया आधी दीवार खोद दी मोरी काल चलो मान लो पल्ली तरफ चले गए दीवार पे खड़े हो गए पानी का तो है ही बीच में जगह ਜਾਨ ਦੇ ਬਾਹਰ ਕਾ ਫਿਰ ਦੂਸਰੀ ਤਰਫ ਕੋ ਫਿਰ ਆਮ ਆਸਾਨ ਹੈ ਦੂਸਰੀ ਕਾਈ ਪਾਟਣੀ ਕੋ ਕਾ ਹਮ ਬਾਹਰ ਖੜੇ ਹਾਂ ਫਿਰ ਫਿਰ ਤਾਂ ਜ਼ਮੀਨ ਕੇ ਲੈਵਲ ਤੇ ਖੜੇ ਗਏ ਹੋ ਗਏ ਨਾ ਪੱਲੀ ਖਾਈ ਫਿਰ ਭਰ ਦੋ ਆਦੀ ਤਾਂ ਭਰੀ ਜਾਏਗੀ ਆਦੀ ਕੋ ਆਦੀ ਮਿੱਟੀ ਇਧਰ ਕੀ ਆਦੀ ਇਧਰ ਕੀ ਕੁਝ ਬੱਲ ਹੋਏ ਤੇ कुछ हम पार भी कर लेते तीन चार फुट तो पार कर लेते हैं ना खड्डा हो तीन फुट का चार फुट का उससे तो वैसे भी बाहर निकल जाते ऐसे ही अगर ऐसा हो ए, करें ऐसा ही है कि वो पल्ली खाई कुछ बड़ी कुछ उस पर खड़े होकर कुछ पल्ली दीवार फिर गई ली इसमें तो आगे आ रजोगुण की उनकी खाई दूसरी रजोगुण है हमारी कबीलदारी की जय जो है संसार की संसारी जुम्मेवार हैं रिश्तेदारियां हैं ये है वो है अब संसारी जो जुम्मेवार अगर सतोगुण में तो आपने जाना है तो संसारी जो मोह है उसे कम करना पड़ेगा समझना पड़ेगा इसी खाई में रहना है इस खाई को पार करना है अगर पार करना है तो इस खाई को भी पाटना होगा अगर इसी में फसे रहना है तो रहोगे इसी में फिर ऐसे आदमी भी हैं जो तमोगुणी तो है नहीं रजोगुणी हैं, अच्छे आदमी हैं लेकिन जीवन मरने में फंसे हुए हैं आगे नहीं जाते रजोगुण में आदमी ज्यादा है तमोगुण तो गुण में आदमी थोड़े हैं बुरे आदमी जो है ना संसार में इतने ज्यादा नहीं हैं जिनको सब बुरा बुरा कहें बदनाम हो जो जिनमें अवगुण हैं लेकिन वो अवगुणों से डरते छोड़ भी नहीं सकते उन्हें प्रकट भी नहीं करते बुरे जो गुण वाले हैं सारे लोग है लेकिन ऐसा नहीं दूसरों को लगे ये लोभी है दूसरों का लगे कि बहुत लोभी है यार ये लोग है लेकिन उसने छुपा के रखा है गुण है छुपा के रखे हैं रखे तले दोहराए कबीर कर रखे तले दोहराए अपने अंदर ही छुपा के रखे हैं लो बुरा है लेकिन छोड़ा नहीं क्रोध बुरा है लेकिन छोड़ा नहीं अंदर है समय समय प्रगट भी हो जाता है वो है लेकिन छुपा हुआ है इच्छा में है लेकिन छुपिया हुई हैं छुपी हुई है।, है फिर छुपाने रखता अंदर ही है लेकिन छुपा के रखता है प्रगट नहीं होने देता ज्यादा नहीं प्रगट होने प्रचंड नहीं होने देता है पता लगता है अब रजोगुण से आगे सतोगुण में चला गया संत बन गया बड़ा खतरनाक है ये खाई अगली अगली खाई बड़ी खतरनाक है रजोगुण की रजोगुण से संत भी बन सकता है बड़ा आसानी से स्वभाव बदल सकता है रजोगुण वाला संगत कर ले अगर वो स... वो चेंज हो जाएगा लेकिन संत अगर बिगड़ गया वो चेंज नहीं होता फिर संत चाहे मानो चाहे ना संत आता है बहुत सुनता है कुछ समझता है धर्म को धर्म का ज्ञान हासिल करता है यहाँ जब ज्ञान लेता है वो धर्म का